हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। इन प्रीवियस वीडियोस वी आर डिस्कस दैट इज कंसेप्ट ऑफ पोलराइजेशन। एज ऑल यू नो वेरी वेल व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पोलराइजेशन, विच आर द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आर रिलेटेड टू द पोलराइजेशन। यू नो पोलराइजेशन ऑफ कैटायन एज वेल एज एनायन, द कैटायन हैव इट्स पोलराइजिंग पावर एंड एनायन हैव अ पोलराइजेबिलिटी। And as polarizing power as well as polarizability increases, polarization also increases, covalent character also increases. You know very important things, polarization is directly proportional to charge on cation, polarization is directly proportional to charge on anion, polarization is directly proportional to size on anion, and polarization is inversely proportional to size of cation. So these are the very interesting and important concept. In previous videos we are discussed two example, in that the first example related with this phenomenon, that one is called as the concept of polarization. The first example, that is suppose for example BeCl2, then MgCl2, then after that CaCl2, then finally SrCl2, beryllium, magnesium, calcium, SrCl2, and then last one is the BaCl2, barium chloride. Dear student, as all you know very well, as we move from top to bottom, what happened? Top to bottom, size of cation increases. Barabar hai, size of cation increases. Why? Because anion is same, charge is also same. Size of cation increases, it means that polarization decreases, correct? As polarization decreases, it indicate covalent character, decreases. I am talking about top to bottom, covalent character decreases. As covalent character decreases, you know very well ionic character increases. Why ionic character increases? No doubt. As covalent character increases, ionic decreases, ionic character increases. This is one example. As samajh mein, size of cation. Now we are going toward the second example. Suppose for example we have this type of molecule CaF2, CaCl2, CaBr2 and CaI2. What happened top to bottom? Here important and interesting things. Top to bottom, cation remains same, therefore size of anion increases, right? Size of anion increases, barabar hai, size of anion increases. Size of anion increases, it means that polarization also increases. Obviously, as polarization increases, then covalent character also increases. Covalent character also increases, and covalent character increases means what? Means what? Means ionic character decreases. Is it okay? So this is about the next. Now see the third one, third example. Now I am considering you. Suppose for example, dear student, I have a NaCl. Third example, NaCl, MgCl2, AlCl3. Then SiCl4. What happened from this left to right? Left to right, the cation of Na plus is Na plus because anion is same. This is Mg plus plus. This is Al plus plus plus, and this is Si plus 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 plus. What happened left to right? Left to right, charge on cation. Left to right, barabar hai kya? Charge on cation increases, right? Charge on cation increases. As charge on cation increases, polarization also increases. As polarization increases, then covalent character increases. And as covalent character increases, then dear student, ionic character decreases. Is it okay? This is the second example on the basis of concept of polarization. Now come toward the next example. Now I am given to you, suppose for example I have this molecule AlN.
I have this molecule AlN. This is called aluminium nitride, Al2O3 aluminium oxide, then AlF3 aluminium fluoride. Metal is the same, anion is different. Anion is N minus minus minus, O minus minus, and F minus. As all you know very well, left to right, charge on anion decreases, right? Charge on anion decreases. Then what is the meaning of this? Polarization decreases. Barabar hai, a b decrease hua. Polarization decreases means what? Covalent character decreases. And then finally, what finally? Finally, ionic character increases. So dear student, these are the very much important and interesting concept related to this phenomenon. So as per my idea, you don't have any problem by considering the concept of polarization. That means it's called the Fajans rule. Aapko koi problem nahi abhi isme. Khali aap itna yaad rakho, covalent character or polarization is directly proportional to charge on cation, charge on anion, size of anion, and inversely proportional to the size of cation. Abhi main aapko aur ek concept bolta hu. As covalent character increases, melting point and boiling point decreases. You keep in your mind. This is the very important concept. Main aapko abhi rough karta hu. You don't have any problem in all these things. Now which are the second important aspect related to you by considering the concept of polarization or by considering the concept of Fajans rule? See here, which are the important aspects? The important aspects is like this. Suppose for example, listen, covalent character, likh lo notebook mein, increases, as covalent character increases, melting point and boiling point, melting point and boiling point decreases. मतलब जैसे जैसे आपके covalent character बढ़ेंगे वैसा वैसा melting point, boiling point आपका कम हो जाएगा. I will give you some example to this. Write down order of melting point. Suppose I have a two compound SnCl4 and SnCl2. इसमें से किसका melting point ज़्यादा रहेगा, किसका melting point कब रहेगा? समझो melting point order आपको अच्छी तरह से मालूम है. SN में SN प्लस 4 है, इधर SN प्लस 2 है. मतलब इसका चार ज़्यादा है, चार दोन कैटाइन ज़्यादा, कोवलन कैरेक्टर ज़्यादा, मतलब मेल्टिंग पॉइंट कम. सो मेल्टिंग पॉइंट किसका ज़्यादा रहेगा? SnCl2 इज ग्रेटर दैन SnCl4, क्योंकि इसमें कौन से कैरेक्टर ज़्यादा है? कोवलन कैरेक्टर, राइट? SnCl2 इज ग्रेटर दैन SnCl4. नाउ कम टू द सेकंड वन. सपोज फॉर एग्जाम्पल आई हैव FeSO4, Fe2SO4. सपोज सेकेंड एग्जाम्पल FeSO4 and Fe2SO4 taken thrice. Here Fe is plus 2, here Fe is plus 3. मतलब as charge on cation increases, covalent character also increases. इसका मतलब the melting point of FeSO4 is always greater than Fe2SO4. Is it okay? Because in FeSO4 Fe is plus 2 and in Fe is it okay? Suppose for example, next example, PbCl4 and PbCl2. So melting point of PbCl2 is always greater than PbCl4. आपको समझ में आया? क्योंकि इसमें covalent character ज़्यादा है, covalent character ज़्यादा है, इसमें भी covalent character, इसमें covalent character ज़्यादा है. आपको समझ में आया भी? So these are the very interesting phenomenon which we are considered till now by considering the ionic compound. So dear student, now I am completing the total part related with the ionic bonds. As all you know, what is the introduction of ionic bond, what is the factors affecting on the ionic bond, which are the factors favorable for the formation of ionic bond, then physical properties of that ionic bond, and finally we are discussed the concept of polarization. So as per my idea, you don't have any problem. Now we are moving toward the next part of this topic. See, we are moving toward the next part of this topic. That next part is called a covalent bond. See very seriously toward the board, what is the meaning of covalent bond or which are the important aspects related with this? Now dear student, listen very carefully. Covalent bond concept is very important to you, very important to you, because now really the maximum concept of this chemical bonding topics are present in the covalent bond.
Now, what is the correct definition of covalent bond? Very simple definition. The covalent bond formation means what? This is not like ionic bond. Ionic bond means the bond formation takes place by complete transfer of one or more electron from one atom to another atom. That one is ionic bond. But covalent bond is not transferring. It is not losing or gaining. The bond formation takes place by mutual sharing of electron. Sharing. Is it okay? Mutual sharing of electron means what? I will explain you. Suppose, for example, dear student, this is hydrogen. This is another hydrogen. आपको अच्छी तरह से मालूम है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s1 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s1. सो व्हाट हैपन दीज टू हाइड्रोजन आर कम क्लोज टू ईच अदर एंड दे शेयर ईच वन इलेक्ट्रॉन इन बिटवीन देम. नाउ व्हाट हैपन आफ्टर द शेयरिंग, आफ्टर द शेयरिंग फॉर्मेशन ऑफ H2 मॉलिक्यूल टेक्स प्लेस. H2 मीन्स दिस इज वन इलेक्ट्रॉन, अनदर इलेक्ट्रॉन एंड दिस इज अ हाइड्रोजन आइटम. इट मीन्स दैट सपोज इफ यू कंसिडर दिस फेनामेनॉन, इफ यू कंसिडर दिस फेनामेनॉन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ शेयरिंग. अभी ये ऐसा लगेगा कि दिस इज अ शेयरिंग एंड दिस इज कॉल्ड एज द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. आया समझ में आपको? मीन्स व्हाट, ये हाइड्रोजन को लगेगा ये दो इलेक्ट्रॉन मेरे हैं, ये हाइड्रोजन को लगेगा ये दो इलेक्ट्रॉन मेरे हैं एंड सच, मतलब एक इलेक्ट्रॉन ये हाइड्रोजन का, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे हाइड्रोजन का, बट दिस इज कॉल्ड द म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. एंड वेन द बॉन्ड फॉर्मेशन टेक्स प्लेस बाय म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन देन सच बॉन्ड इज कॉल्ड एज द कोवेलेंट बॉन्ड. ओके, आई विल गिव अनदर एग्जाम्पल टू यू. सपोज फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल O. हाउ द O2 मॉलिक्यूल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस, हाउ द O2 मॉलिक्यूल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस O2, बिकॉज O डबल बॉन्ड O2 मीन्स व्हाट, तुम्हाला माहित आहे ऑक्सिजन टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 1, 2, 3, 4, 5 and 6. ओनली 6 इलेक्ट्रॉन आर प्रेजेंट इन द व्हॅलन्स शेल ऑफ ऑक्सिजन. दिस इज अनदर ऑक्सिजन 1, 2, 3, 4, 5, 6. But what is the meaning of sharing of electrons? See, toward this 1, 2, 3, 4. See, this is one oxygen atom and this is the another oxygen atom. So around this oxygen atom, total number of electrons is 8, 4 plus 2 plus 2 4 plus 2 plus 2. So this is called as the sharing. It means that what is the final conclusion? The bond formation takes place by mutual sharing of electron is called as the covalent bond. See the next example. For example, N2 molecule, that is N double bond, N means what? You know, around the nitrogen 1, 2, 3, 1, 2, 3, and see this is 2 electron and this is 2 electron of another nitrogen. So what is the meaning of sharing? This is the meaning of sharing. Matlab, each nitrogen share 3 electron with another nitrogen atom. Abhi dekho. अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर कितने हो गए? बोलो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड बिटवीन टू एटम. अभी यहाँ पे एक मैं आपको टेबल बोलता हूँ. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड बिटवीन टू एटम्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. देन शेयर्ड करने के बाद इसके इलेक्ट्रॉन पेयर कितने बन जाएंगे और इलेक्ट्रॉन पेयर बनने के बाद इसमें बॉन्ड क्या होगा. अभी सी द फर्स्ट केस, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयरिंग बिटवीन टू एटम कितने, दो ही है ना, एक इसका दो ही है. तो इलेक्ट्रॉन पेयर एक ही बन गया ना, इलेक्ट्रॉन पेयर एक ही बन गया. जब इलेक्ट्रॉन पेयर एक ही बनेगा इसका मतलब वो हो गया सिंगल बॉन्ड. यू गॉट द मीनिंग ऑफ सिंगल बॉन्ड. अभी देखो सेकंड केस में क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड बिटवीन टू एटम्स कितने हैं, 4 है ना, क्योंकि इसके दो, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 4 हो गए. टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 4 है लेकिन इलेक्ट्रॉन पेयर 2 हो गए ना, एक इलेक्ट्रॉन पेयर दो हो गए. इसका मतलब हो गया डबल बॉन्ड. आया समझ में आपको? इसका मतलब हो गया डबल बॉन्ड बिटवीन टू एटम्स. ओके, अब इसमें इलेक्ट्रॉन, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने शेयर है बिटवीन टू नाइट्रोजन, 6 इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसके 3 और इसके 3, राइट. अब इलेक्ट्रॉन पेयर कितने हो गए, 1 पेयर 2 पेयर 3 पेयर, जैसे यहाँ पे 2 पेयर, दिस इज 1 पेयर, दिस अनदर पेयर, वैसे यहाँ पे कितने पेयर हो गए, 1 पेयर 2 पेयर एंड 3 पेयर. इसका मतलब 3 पेयर हो गए, 3 पेयर का मतलब 3 बॉन्ड. आया समझ में आपको? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ इन बिटवीन टू एटम टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर अगर 2 है, इसका मतलब एक ही पेयर, दैट इज सिंगल बॉन्ड. इन बिटवीन टू एटम टोटल नंबर ऑफ शेयर्ड इलेक्ट्रॉन 4 है, इसका मतलब 2 पेयर, दैट इज डबल बॉन्ड. इन बिटवीन O डबल बॉन्ड इज देयर. एंड इट बिटवीन टू एटम टू, यू गॉट इट, इन इफ इन टू एटम टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड बिटवीन टू एटम इज 6, इसका मतलब वो हो गया 3 पेयर एंड दैट वन इज कॉल्ड एज द ट्रिपल बॉन्ड. इज इट ओके? सो दीज आर द वेरी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट. अभी ये देखो, इसका मतलब अभी ये आपको समझ में आया, बिटवीन टू आइटम रहे तो ट्रिपल बॉन्ड. नहीं तो अभी मैं आपको और एक एग्जांपल देता हूँ, नहीं तो आपको आपके दिमाग में ही बैठ जाएगा.
सपोज फॉर एग्जाम्पल अमोनिया, राइट। अमोनिया में, अमोनिया में क्या है, नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन और ये इसके खुद के दो इलेक्ट्रॉन, मतलब नाइट्रोजन ने तीन इलेक्ट्रॉन शेयर किए, 1 2 3, बट विथ थ्री डिफरेंट आइटम ना। इफ नाइट्रोजन शेयर थ्री इलेक्ट्रॉन विथ थ्री डिफरेंट आइटम, इसका मतलब तीन सिग्मा बॉन्ड बन जाएंगे, ये एक सिग्मा बॉन्ड, ये दूसरा सिग्मा बॉन्ड, ये तीसरा सिग्मा बॉन्ड। लेकिन ये क्या है, नाइट्रोजन तीन इलेक्ट्रॉन दूसरे नाइट्रोजन के साथ शेयर कर रहा है ना, लेकिन एक ही आइटम के साथ वो तीन इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है तो ही वो ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा। अगर वो तीन अलग आइटम के साथ शेयर कर रहा है तो दैट थ्री सिंगल बॉन्ड, दैट इज थ्री सिग्मा बॉन्ड। सो दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग एंड बिग कंसेप्ट। नाउ डियर स्टूडेंट, यू मस्ट नो व्हाट इज द लेवी स्ट्रक्चर ऑफ कोवैलेंट बॉन्ड। लेवी स्ट्रक्चर, आई विल रिप्रेजेंट यू लेवी स्ट्रक्चर मीन्स व्हाट, बिकॉज फॉर द फॉर्मेशन ऑफ कोवैलेंट कंपाउंड लेवी स्ट्रक्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये आपको समझ में आया। सो व्हाट इज कोवैलेंट बॉन्ड, द बॉन्ड फॉर्मेशन टेक्स प्लेस बाय इक्वल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड एज द कोवैलेंट बॉन्ड। इफ इन द शेयरिंग टू इलेक्ट्रॉन इज देयर, इट मीन्स वन इलेक्ट्रॉन पेयर, सिंगल, डबल, ट्रिपल एंड सो ऑन। नाउ आई विल गिव यू व्हाट इज द लेवीज स्ट्रक्चर, लेवीज स्ट्रक्चर। आई विल रिप्रेजेंट यू वन सिंपल स्ट्रक्चर अकॉर्डिंग टू लेवीज, देन वी आर मूव टुवर्ड द नेक्स्ट पॉइंट। डियर स्टूडेंट, सी दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, एंड आफ्टर दैट, आफ्टर द लेवीज स्ट्रक्चर वी आर मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दैट मीन इज कॉल्ड वेरिएबल बैलेंसिंग। आता तुम्ही सगळ्यांनी बोर्डाकडे बघा, सी व्हेरी सीरियसली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लेवीज स्ट्रक्चर। लेवीज स्ट्रक्चर, यू राइट डाउन सम पॉइंट इन युअर नोटबुक रिलेटेड टू लेवीज स्ट्रक्चर। राइट ऑन फर्स्ट पॉइंट, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑल्सो नोन एज लेवीज स्ट्रक्चर ऑफ कोवैलेंट मॉलिक्यूल आर रिटन इन अकॉर्डेंस विथ ऑक्टेट रूल। अब इसका मतलब क्या है, आप लिखे नोटबुक में, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑल्सो नोन एज लेवीज स्ट्रक्चर ऑफ कोवैलेंट मॉलिक्यूल आर रिटन इन अकॉर्डेंस विथ द ऑक्टेट रूल। अभी ऑक्टेट रूल का मतलब क्या है, अभी समझो मैं आपके सामने, सपोज फॉर एग्जाम्पल आई हैव दिस मिथेन मॉलिक्यूल, ओके, आई हैव दिस मिथेन मॉलिक्यूल, एंड इफ आई रिप्रेजेंटिंग दिस मिथेन मॉलिक्यूल बाय यूजिंग द लेवीज स्ट्रक्चर, राइट। अब लेवीज स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, अब स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, राइट, क्योंकि वैलेंस शेल ऑफ कार्बन कंटेन 4 इलेक्ट्रॉन। एंड डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन, डॉट मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन फ्रॉम क्या, हाइड्रोजन। आया समझ में आपको, डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन, मतलब इसके बाजू में कितने हाइड्रोजन है, 4 हाइड्रोजन है। इसका मतलब क्या हुआ कि अराउंड द कार्बन आइटम टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 8, मतलब एग्जैक्ट इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, दिस इज कॉल्ड एज द लेवीज स्ट्रक्चर। यू रिप्रेजेंट दैट स्ट्रक्चर बाय यूजिंग देयर इलेक्ट्रॉन। आया आपको समझ में, राइट ऑन फर्स्ट पॉइंट एंड एग्जाम्पल। सेकेंड पॉइंट, ऑल एटम्स इन अ फार्मूला विल हैव टोटल ऑफ 8 इलेक्ट्रॉन बाय शेयरिंग इन द वैलेंस सेल एक्सेप्ट द हाइड्रोजन आइटम, बराबर। अब हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, 2 इलेक्ट्रॉन है ना, लेकिन कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, 8 इलेक्ट्रॉन है। व्हाइल रिप्रेजेंटिंग लेवी स्ट्रक्चर, हाइड्रोजन छोड़ के एक्सेप्ट हाइड्रोजन, ईच एंड एवरी आइटम मस्ट हैव 8 इलेक्ट्रॉन अराउंड इट, मतलब इसके बाजू में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मस्ट बी 8 अराउंड दैट पर्टिकुलर। अभी देखो कार्बन के बारे में, सी अराउंड द कार्बन आइटम, आप सपोज फॉर एग्जाम्पल दिस इज कार्बन, अभी स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन, सेम स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, सपोज स्टार इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन, दिस अनदर हाइड्रोजन, अगेन स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन, दिस इज मतलब शेयरिंग है ना, एक कार्बन का एक हाइड्रोजन का। सेम थिंग्स हैपन्स हियर, स्टार मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम कार्बन, डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हाइड्रोजन। अभी टेल मी नाउ अराउंड द कार्बन आइटम टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, 1 2 3 4 5 6 7 8, मतलब सबके अराउंड, सबके आजू बाजू में 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, किसको छोड़ के, हाइड्रोजन को छोड़ के, क्योंकि हाइड्रोजन के सेल में खाली 2 इलेक्ट्रॉन बल्स, बट बिकॉज यूरी आइटम मस्ट बी कंप्लीट देयर ऑक्टेट एक्सेप्ट हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कंप्लीट देयर ड्यूप्लेट, उसका ड्यूप्लेट कंप्लीट होना चाहिए लेकिन बाकी सबका ऑक्टेट होना चाहिए। यू गॉट द मीनिंग ऑफ लेवी स्ट्रक्चर। अभी थर्ड पॉइंट देखो, स्ट्रक्चर इन विच वैलेंस इलेक्ट्रॉन आर रिप्रेजेंटेड बाय डॉट्स आर कॉल्ड लेवी स्ट्रक्चर। जब ऐसे डॉट्स अपन रिप्रेजेंट कर रहे, मतलब मैंने स्टार क्यों लिखा, कन्फ्यूज नहीं होना बोल के आपको, इलेक्ट्रॉन कार्बन के और हाइड्रोजन के, जब आप डॉट इलेक्ट्रॉन जब रिप्रेजेंट करोगे उसको लेवी स्ट्रक्चर बोलते हैं। एंड फाइनली द स्ट्रक्चर रिप्रेजेंटेड बाय लाइन और डैश इज नोन एज कूपर स्ट्रक्चर। कूपर, ये जो दिख रहा है ना आपको, ए लाइन और डैश का, दिस इज कॉल्ड कूपर, COUPER, राइट ऑन दिस कूपर स्ट्रक्चर।
एंड दिस इज द वेरी इंटरेस्टिंग फेनोमेनॉन रिलेटेड विद द लेवी स्ट्रक्चर. आपको समझ में आया? लिख लिया आप सब लेवी स्ट्रक्चर के बारे में? नाउ नेक्स्ट पॉइंट आफ्टर द लेवीज स्ट्रक्चर, सी द नेक्स्ट पॉइंट ऑफ दिस इज, द नेक्स्ट पॉइंट इज कॉल्ड एज नेक्स्ट ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. यू मस्ट नो दिस ऑल्सो, ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड, बिकॉज ईच एंड एवरी थिंग्स आपको अच्छी तरह से समझ में आनी चाहिए. मैं आपको बहुत सिस्टमैटिक पढ़ाऊंगा, यू डोंट वरी. खाली आप सीरियसली देखो, वट इज द मीनिंग ऑफ ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. अभी एक अब इसका पहला पॉइंट लिखो, वन ऑर्बिटल कैन एकोमोडेट एट द मोस्ट ऑफ टू इलेक्ट्रॉन विद अपोजिट स्पिन, करेक्ट? आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन मालूम है. समझो एक ऑर्बिटल है, ये पहला पॉइंट राइट डाउन इसमें, पहला पॉइंट. तो ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन बैठते हैं? ओनली टू इलेक्ट्रॉन्स कैन एकोमोडेट वन ऑर्बिटल, बट दैट टू इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट बाय वन ऑर्बिटल विद अपोजिट स्पिन ना. एक का स्पिन रहेगा क्लॉक वाइज, दूसरे का स्पिन रहेगा एंटी क्लॉक वाइज, बिकॉज वट इज द स्पिन ऑफ दैट इलेक्ट्रॉन यू ऑलरेडी नो इन एटॉमिक स्ट्रक्चर. ये तुमको एटॉमिक स्ट्रक्चर में ऑलरेडी हुआ है. मतलब वन ऑर्बिटल कैन एकोमोडेट ओनली टू इलेक्ट्रॉन्स विद अपोजिट स्पिन, दिस इज कॉल्ड एज ऑर्बिटल. हो गया पहला पॉइंट. अभी दूसरा पॉइंट देखो, द हाफ फिल्ड ऑर्बिटल और अनपेड इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल एक्सेप्ट वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अनादर टू कंप्लीट इट्स ऑर्बिटल. ये देखो, अगर समझो दूसरे पॉइंट में, अगर समझो सपोज एकादा एटम है और इफ दैट एटम कंटेन्स ओनली वन इलेक्ट्रॉन. समझ में आ रहा है आपको? एटम कंटेन्स ओनली वन इलेक्ट्रॉन. अब एग्जाम्पल हाइड्रोजन का ले लो ना. हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन क्या है? 1s1 है. इसका मतलब हाइड्रोजन के ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन है. तो ये एटम क्या करेगा? दिस एटम एक्सेप्ट वन मोर इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अनदर एटम टू कंप्लीट इट्स ऑर्बिटल. आया समझ में आपको? मतलब ये दूसरे का एक इलेक्ट्रॉन लेगा. व्हाई दिस एक्सेप्ट वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अनदर? क्योंकि इसको ऑर्बिटल कंप्लीट करना है ना. एंड व्हाइल मतलब ये ऑर्बिटल कैसे कंप्लीट करेगा? बाय एक्सेप्टिंग वन मोर इलेक्ट्रॉन, राइट ऑन द सेकंड पॉइंट, ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. आया समझ में आपको? नाउ सी द थर्ड पॉइंट ऑफ दिस, टेंडेंसी टू कंप्लीट ऑर्बिटल और टू पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज एन इसेंशियल कंडीशन ऑफ द कोवेलेंट बॉन्ड कंप्लीशन ऑफ ऑक्टेट. देखो अभी मैं आपको एक थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ. कोवेलेंट बॉन्ड की इसेंशियल कंडीशन ऑक्टेट रूल नहीं है. द इसेंशियल कंडीशन ये ऑर्बिटल कंप्लीट होना है. मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि वो इलेमेंट कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे और दैट इलेमेंट फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड और नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड इज इक्वल टू नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन. आपको समझ में आ रहा है? नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड इज इक्वल टू नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन. मतलब समझो अभी ये हाइड्रोजन है, इसको दूसरे के साथ इलेक्ट्रॉन लेके ये ऑर्बिटल कंप्लीट करना ही करना है तो ही कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा, अदरवाइज नो. कंप्लीशन ऑफ ऑक्टेट इज नॉट कंडीशन. हाँ, कंडीशन क्या है कोवेलेंट बॉन्ड की? ऑर्बिटल कंप्लीट होना चाहिए. मतलब ऑर्बिटल मस्ट बी कंटेन दी टू इलेक्ट्रॉन विथ अपोजिट स्पिन. आया समझ में आपको? मतलब वन ऑर्बिटल कैन एकोमोडेट मैक्सिमम ऑफ टू इलेक्ट्रॉन विथ अपोजिट स्पिन. ये हो गया पहला पॉइंट. सेकंड पॉइंट, इफ ऑर्बिटल कंटेन ओनली वन इलेक्ट्रॉन देन दिस ऑर्बिटल एक्सेप्ट वन मोर इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अनदर आइटम फॉर द कंप्लीशन ऑफ इस ऑर्बिटल, ऑर्बिट कंप्लीट करने के लिए, ऑर्बिटल कंप्लीट करने के लिए. इसका तीसरा पॉइंट क्या रहेगा? सपोज फॉर एग्जाम्पल इसमें इसके थर्ड पॉइंट में मतलब इसके नेसेसरी कंडीशन क्या है? नेसेसरी कंडीशन है कि ऑर्बिटल क्या होना चाहिए? कंप्लीट होना चाहिए. नॉट इसका ऑक्टेट कंप्लीट रहे या ना रहे, ऑक्टेट इज नॉट नेसेसरी कंडीशन. ऑर्बिटल कंप्लीट इज नेसेसरी कंडीशन. एंड द फाइनल पॉइंट रिलेटेड विद दिस कोवेलेंट बॉन्ड, फोर्थ पॉइंट, इसमें कोवेलेंस है. मतलब कोवेलेंसी का मतलब क्या है? कोवेलेंसी मतलब एखादा इलेमेंट कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करता, कितने इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट करता, किसके लिए? फॉर बिकम द नोबल गैस कॉन्फिग्रेशन. मतलब नोबल गैस कॉन्फिग्रेशन अचीव करने के लिए हाउ मच इलेक्ट्रॉन शेयर बाय दैट पर्टिकुलर एटम इज कॉल्ड एज द कोवेलेंसी. अब उसकी वैलेंसी बोलते हैं वैलेंसी. वैलेंसी मतलब वो कितने कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा उसकी वैलेंसी होगी. मतलब कोवेलेंसी की डेफिनेशन लिखो, राइट डाउन डेफिनेशन ऑफ कोवेलेंसी, राइट डाउन. इट इज डिफाइंड एज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूटेड बाय एन एटम, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूटेड बाय एन एटम ऑफ द इलेमेंट फॉर शेयरिंग विद अनदर एटम टू अचीव नोबल गैस कॉन्फिग्रेशन, दिस इज कॉल्ड एज द कोवेलेंसी. आपको समझ में आया? नोबल गैस कॉन्फिग्रेशन अचीव करने के लिए एकादा एटम कितने इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट करता है, दैट वन इज कॉल्ड एज द कोवेलेंसी. इज इट ओके? दिस इज ऑर्बिटल कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड.
अब यही कंसेप्ट से लेके मैं आपको एक आगे का एक्सटेंडेड कंसेप्ट बोलता हूं, नेक्स्ट कंसेप्ट. ईच एंड एवरीथिंग राइट डाउन इन योर नोटबुक. द नेक्स्ट कंसेप्ट इज कॉल्ड एज वेरिएबल वैलेंसी. नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है? वेरिएबल वैलेंसी. अब वेरिएबल वैलेंसी का मतलब क्या है? अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं. आपको अच्छी तरह से मालूम है इन योर 10th स्टैंडर्ड यू नो वेरी वेल पीसीएल 3 एज वेल एज पीसीएल 5. हाउ इट इज पॉसिबल? फॉस्फरस की कोवैलेंसी तो एक ही होनी चाहिए ना, लेकिन पीसीएल 5 कैसे बना? पीसीएल 3 होना चाहिए. मतलब वैलेंसी ऑफ फॉस्फरस क्या है? इसमें 3 है और इसमें वैलेंसी कितनी हो गई? 5 हो गई. मतलब एक एलिमेंट अगर डिफरेंट टाइप ऑफ वैलेंसी बताता है, यू गॉट इट, इन डिफरेंट कंपाउंड डिफरेंट वैलेंसी, देन सच वैलेंसी इज कॉल्ड एज द वेरिएबल वैलेंसी. वेरिएबल. नाउ लिसन वेरी केयरफुली, विच एलिमेंट शो द वेरिएबल वैलेंसी, विच एलिमेंट इज स्ट्रांगली शो द वेरिएबल वैलेंसी. सपोज फॉर एग्जाम्पल आई एम गिवन टू यू वन एंड ब्यूटिफुल एग्जाम्पल ऑफ दिस इज, नाउ द वेरिएबल वैलेंसी कंसेप्ट रिलेटेड विद दिस कोवैलेंट बॉन्ड वी विल डिस्कसिंग इन द नेक्स्ट वीडियोज. थैंक यू वेरी मच.